अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों भरावां नूं, अज दी बैठक असी अख्तर भाई जान नाल करनी है, जिहड़ा ते जिहड़ा कि दर्जी का काम करते ने लेडीज़ ते जेंट्स। तो अज इन्हां को आ के पुछने आ कि की काम करते ने, किस तरह काम हुंदा, पिंड का काम किस तरह हुंदा। तो चलो इन्हां नाल गपशप शुरू करने आ। की हाल है जी भा? ठीक ठाक, अल्लाह दा शुक्र। भाई थोड़ा दोस्तां नूं अपना एक ते तारफ करा दिओ, जो मैं सिखन लगा उदो ते असी साडी 77 मोड़। अच्छा, उस तो बाद फिर असी पिंड आ गए, पिंड च आ गए, फिर इत्थे शुरू तो ही। सही हो गया। ते बाकी तालीम किन्नी है तुहाडी? तालीम मेरी प्राइमरी। सही हो गया, माशाल्लाह। ते काम शाम मतलब तुसी कदों शुरू कीता? पहले किसे को, जिवें तुसी कहा, पहले किसे को सिखया, फिर खुद शुरू कीता? हां जी, पहले मैं वड्डे भाई ने, भाई अकबर, उन्हां कोलों सिखया मैं, ओही मेरे उस्ताद ने। तो उन्हां कोलों सीख के तो फिर मैं गया लाहौर, कुछ उत्थे थोड़ा जिहा सीखिया। उस तो बाद फिर मैं कराची गया वा, उत्थों को थोड़ा जिहा मैं सीखिया फैक्ट्री। उस तो बाद फिर इत्थे आके अपनी शॉप बनाई है। कदों तक शुरू किया काम सीखन तो कह लो? सीखन तो अपना 92 च सीखना उदो शुरू किया, उदो नहीं कर रहा रेगुलर। ठीक हो, ठीक। केड़ा केड़ा काम कर लैंदे हो, लेडीज़ दा, जेंट्स दा, किहो जी सिलाई कर लैंदे हो? लेडीज़ भी सारा करीदा, जेंट्स भी करीदा। लेडीज़ विच मसलन के लहंगा, बुरका, साड़ी, जिस तरह का भी डिजाइन मसलन अजकल चलते पे ने, वो अल्लाह दा फज़ल, जो किसी की रिक्वायरमेंट हो पूरी कर दे। बिल्कुल सही हो गया। ते मतलब कोई तुहाडे पुराने उस्ताद दी, तुहाडे तो बड़े उस्ताद होणगे, तुहाडे जिवें तुसीं दस्सिया वड्डे भाई जान वी उस्ताद सां, कराची च काम सिखे ओह वी उस्ताद, उत्थे वी कोई ना कोई होएगा। हाँ जी। ते जिथे वी काम सिखे उस्ताद ते होणगे, कुछ किसे वी उस्ताद दी कोई पुरानी कोई एक नसीहत होवे जिहड़ी तुसीं आखोगे सारिया नूं अमल करना चाहीदा, बड़ी चंगी जिहड़ी तुहाडे घर ज़ेहन च होए? उन्हां दी इही सी कि दुकानदारी कोई भी उहदे विच अच्छा अखलाक जिहड़ा उह होणा जरूरी है। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਸੀਹਤ ਇਹੀ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਗਾਹਕ ਕੋਈ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਨਾ, ਕੋਈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਕੋਈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅੱਛਾ ਅਖਲਾਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਸੁਣੋ, ਉਹਨੂੰ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਮਝਾਓ। ਅਗਰ ਉਹ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਤੋਂ ਮਾਇੰਡ ਵੀ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਅਖਲਾਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੁਹਾਡਾ। ਮਤਲਬ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰੀ 'ਚ ਪੇਸ਼ ਆਉਣਾ, ਬੜੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਬੜੇ ਸਲੀਕੇ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਆਉਣਾ, ਇਹ ਇੱਕ ਖਾਸ ਨਸੀਹਤ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਿਲਾਈ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੱਪੜੇ, ਹਾਂਜੀ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਦਰਜ਼ੀਆਂ ਕੋਲ ਕੰਮ ਕਰਾਈਦਾ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੀ, ਨਾਪ ਲੈਣ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਗਲਤੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ? ਦਰਜ਼ੀ ਦਾ ਨਾਪ ਲੈਣ ਦੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਖਾਸ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਕਿ ਨਾਪ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ, ਤੀਰਾ, ਸ਼ੀਰਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਤੀਰਾ ਲਟਕਦਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੋਢਾ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ? ਹਾਂਜੀ। ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਜਿਹੜੇ ਦਰਜ਼ੀ ਵੀ ਕੋਈ ਵਹਿੰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਸਾਨੂੰ, ਹਾਂਜੀ, ਬਈ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਗਲਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਸੂਟ ਕਿਸੇ ਦਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾਪ ਲੈਣਾ, ਕਿ ਨਾਪ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਹੀ ਲਿਆ ਜਾਵੇ। ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਜਦੋਂ ਖਾਸ ਕਰ ਜਿਹੜਾ ਜੈਂਟਸ ਦਾ ਤੀਰਾ ਜਦੋਂ ਲਮਕੇਗਾ ਨਾ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾਪ ਇਹਨਾਂ ਤਕਰੀਬਨ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਫਿਰ ਉਹ ਸਲਵਟ ਆਉਣਗੇ, ਬਾਜ਼ੂ ਲਮਕ ਜਾਏਗਾ, ਅਤੇ ਨਾਪ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਅਤੇ ਸੂਟ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਫਿੱਟ ਆਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੋ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਸਿਲਾਈ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਹਾਂਜੀ, ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਸੂਟ ਨੂੰ? ਲੇਡੀਜ਼ ਜਾਂ ਜੈਂਟਸ ਜਿਹੜਾ ਸੂਟ ਸੀਂਦੇ ਹੋ, ਜੈਂਟਸ ਤੇ ਉਮੀਦ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਛੇਤੀ ਸੀਪ ਜਾਂਦਾ ਹੋਏਗਾ, ਅਤੇ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੈਂਦੇ ਹੋ? ਇਹ ਸੂਟ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ, ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਲੇਡੀਜ਼ ਆ ਜਿਹੜਾ, ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਸੂਤੀ ਇੱਕ ਸੂਟ ਬਣਾਉਣ ਡਿਆ, ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜਲਦੀ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਰੇਸ਼ਮੀ ਆ, ਕੰਮ ਵਾਲਾ ਹੈਗਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਫੈਂਸੀ ਸੂਟ ਕਹਿ ਲਓ, ਥੱਲੇ ਸ਼ਮੀਜ਼ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਉਹ 'ਤੇ ਟਾਈਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਮੋਤੀ ਵਗੈਰਾ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਮੋਤੀ ਸ਼ੋਤੀ ਲਾ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਟਾਈਮ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗਦਾ। ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਵੀ ਬੜੇ ਐਸੇ ਲੋਕ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸੂਟ ਸਵਾ ਕੇ ਬਾਹਰ ਭੇਜਦੇ ਨੇ, ਜਰਮਨੀ, ਕੈਨੇਡਾ, ਬਾਹਰ ਦੇ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਤਾਂ ਲੋਕ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਿੰਡ 'ਚ ਵੀ ਅਤੇ ਦੂਸਰੇ ਵੀ, ਅਤੇ ਮਤਲਬ ਬਾਹਰ ਦੇ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸੂਟ ਸਿਲ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਇਹਦੀ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ? ਮਤਲਬ ਨਫੀਸ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ, ਨਫਾਸਤ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਸੂਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਾਲੇ ਉੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਸਵਾਉਂਦੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਉੱਥੋਂ ਸਵਾ ਕੇ ਮੰਗਵਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸੂਟ? ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਵੀ ਇੱਥੇ ਸਾਡਾ ਪਿੰਡ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬੜਾ ਸੁਲਝਿਆ ਜਿਹਾ, ਅਤੇ ਦੂਸਰਾ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਅੱਛੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ,
इन्हों पता है कपड़े सिलाने का कि भी किस तरह के कपड़े चल रहे हैं अजक किस तरह के सिलाने गए। वो ये है कि कुछ मेरी मेहनत हैगी तो सिलाई अच्छी हो फिर हर कोई सिलाता वे तो वो फिर जिन्हें भी इन्होंने इतों ही सिला के फिर बाहर भी भेजते हैं इतने भी सिला। मतलब कहने का मतलब है कि पिंड वाले भी चाहते हैं कि असं शुरू तो वो सूट पाने तो वो ही पाइए। हाँ बिल्कुल तो वोरी वजह है कि तुम उन्होंने सलीके काम नफासत ना कर दौ तो खुश होंगे काम। बिल्कुल हाँ जी। हुण शहर दे विच एक चीज़ है कि शहर दे विच नवे तो नवे एक चीज़ का डिजाइन आया ना कपड़िया का। हाँ जी। लोन है या दूसरे ने जेड़े भी ने तो मतलब शहर दे विच बंदे नू डिजाइन पता लगता रहिंदा है दर्जी भी ने उन्होंने पता लग जाता है यह डिजाइन अजकल नवा आया यह सीख लिए या इस तरह ही करना है। हाँ जी। जिहड़ा पिंड का दर्जी है वह चीज़ा दूसरे डिजाइन बाहर दे किवें सीखता है या किवें उन्होंने उन्हें पता लगता क्योंकि पिंड च एडा लोग ज़्यादा फैंसी चीज़ा नहीं पहनते। अजकल बड़ी आसानी हो गई जो सोशल मीडिया जे या यूट्यूब है ये उत्ते मसलन मारिया बी जे आसम जोफा जे निशात लाइन जे इन्हों के मसलन के डिजाइन सर्च करी दी सर्च करी दी हर चीज़ सामने आ जाती हूँ। फर्ज करो है 2020 चल रहा अगो 2000 जो 21 आएगा इस चीज़ का डिजाइन उन्होंने पहले जरा भेज देना वै वो असं सर्च करी देखी ट्रेंड का पता लग जाता कि इस साल ये किस के चलेगा लॉन्ग लेंथ चलेगी शार्ट शर्ट चलेगी या यदा ट्रोजर किस तरह का चल रहा कि डिजाइन ने वो तो देख के असी तो तैयार करी। मतलब थोड़े तो इस गल तो गल जवाब तो यह गल वाजे होंगी है कि अज के दौर में शहर या पिंड का फर्क जो इंटरनेट ने खत्म कर दिता। बिल्कुल इस तरह जिहड़ा पिंड च बैठा हो भी इंटरनेट दे थ्रू पूरी दुनिया दी हर शहर जुड़िया रह सकदा ते शहर वाले दे कोल वी उन्ना काम नहीं है। बिल्कुल है बहाने साडे खत्म हो गए ने कि सानू डिजाइन दा नहीं पता। हां ये नहीं पता वो नहीं पता। हां जी ते तुसी सानू एक गल होर दसो कि तुसी जिहड़ी सिलाई लैंदे हो सूट दी। हां जी ओ किन्नी लै रहे हो अजकल लेडीज़ ते जेंट्स दा की रेट है शहरां दा ते पिंड दा की फर्क है तुहाडा कोई तुहाडे कोल सूट सवाना चाहे ते तुहाडी ओ सिलाई की वेख के तुहाडे आला है जेड़ा तो शहरों में जो ना जो डिजाइनर के सूट ने सूती वो तो जे तकरीबन 1200 रुपया क्योंकि वो पैनल वगैरह लगते हैं वो कढ़ाई वगैरह वाले को लवाने पैंते हैं तो इसलिए वो सिलाई जी तकरीबन 1200 जो शहर से लेकिन असी वो जी इतने ले दी है सिलाई वो ले दी असी 800 रुपया क्योंकि असं पिंड रहने तो उन्होंने यह कि भी रेंट तो दुकाना होंदिया ने गियाँ उन्होंने उन्होंने रेंट देना कमरशियल बिल देने ने तो होर उत्थे उन्हां दे खर्चे ज़्यादा होंदे ने इसलिए सिलाई थोड़ी ज़्यादा लैंदे ने असी थोड़ी जी है कि उन्हां नालों कट लैंदे नाले कि असी पिंड विच बैठे हैं एक दूजे की इज्जत व हया आवे तो जिहड़ा फैंसी सूट हैगा उहदी जिहड़ी शहर दे विच हैगी उह है 2000 रुपया लेकिन असी इत्थे जिहड़ा है वह 1200-1300 रुपया लईदा जे उन्हां नालों मसलन कि थोड़ा जिहा घट ही लईदा कि उन्हां दे खर्चे ज़्यादा ने। दूसरा तुहाडा पेशा वै कपड़े का मतलब दर्जी का तुसीं काम करदे हो। हाँ जी तो साडे बहुत सारे ऐसे मतलब जिहड़े अज दे बच्चे जवान होए ने काम करदे ने अपने कपड़े लैण जांदे ने पुराने साडे वड्डियां नूं तो पता है कपड़े की क्वालिटी है कपड़ा किवें चैक करना है कि यह कपड़ा चंगा है यह माड़ा है। हाँ जी ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕਪੜੇ ਦੀ ਕੋਈ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੱਸੋ ਵੀ ਲੇਡੀ ਸੂਟ ਜਿਹੜਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸੂਤੀ ਲੈਣਾ ਤੇ ਉਹ ਸੂਤੀ ਕਿਹੜਾ ਚੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਇਸ ਕਪੜਾ ਸੂਤੀ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਸੂਤੀ ਹੈ ਜਾਂ ਮਰਦਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਸੂਟ ਹੋਏਗਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਹ ਪਾਣੀ ਹੈ ਵਾਸ਼ਨਵੇਅਰ ਪਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਵਾਸ਼ਨਵੇਅਰ ਦੀ ਪਛਾਣ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਵਾਸ਼ਨਵੇਅਰ ਚੰਗੀ ਵਾਸ਼ਨਵੇਅਰ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਜੇ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ ਵੈਰਾਈਟੀਆਂ ਤੇ ਖੈਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਆ ਗਈਆਂ ਨੇ ਡਿਜ਼ਾਈਨਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਗਏ ਇੱਕ ਦੋ ਵੈਰਾਈਟੀਆਂ ਦੀ ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਕੱਲ ਜਿਹੜਾ ਕੱਪੜੇ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਲਾ ਲਓ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਡਿਜ਼ਾਈਨਰ ਦੇ ਸੂਟ ਲਿਆਈਏ ਅਸੀਂ ਡਿਜ਼ਾਈਨਰ ਦੇ ਪਾਈਏ ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਡਿਜ਼ਾਈਨਰ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਛਾ ਲੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਆਮ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਕਮਜ਼ੋਰ ਤਬਕਾ ਹੈ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਆਮ ਹੁਣ ਜੀ ਮੈਂ ਸੂਟ ਪਾਇਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਿਲਾਈ ਕਰਾਇਆ ਇੱਥੋਂ। ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਦਾਰਾਂ ਵਾਲੇ ਗਿਆ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਆਹ ਕੇਟੀ ਦੇ ਦਿਓ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਸਿਲਾਈ ਕਰਾ ਕੇ ਪਾਉਣਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਵਾਸ਼ਨਵੇਅਰ ਦੀ ਇਹ ਕੇਟੀ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਹੈ ਉਹ ਮੁਲਾਇਮ ਕੱਪੜਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਕੱਪੜਾ ਮੁਲਾਇਮ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੱਪੜਾ ਮਤਲਬ ਸੌਫਟ ਹੋਏਗਾ ਨਾ ਉਹ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਕੱਪੜਾ ਅੱਛਾ ਆਵੇਗਾ ਜਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੌਫਟ ਹੋਏਗਾ ਸੌਫਟ ਜਿੰਨਾ ਮਤਲਬ ਜਿੰਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹਦਾ ਸਟਫ ਚੰਗਾ ਹੋਏਗਾ ਸਟਫ ਚੰਗਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਉਹ ਅੱਛਾ ਹੋਏਗਾ। ਸਹੀ ਹੈ ਤੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਐਸੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਹਾਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਆ ਗਈ ਗੱਲਾਂ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਕਿ ਦਰਜ਼ੀ ਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਮਸਲੇ ਪੇਸ਼ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਪਿੰਡ 'ਚ ਸਿਲਾਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰ ਸਿਲਾਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਮਸਾਇਲ ਪੇਸ਼ ਆਉਂਦੇ ਨੇ
हाँ जी वो यह है कि जेडे शहर के बैठे हैं उन्होंने उत्थे हर सूरत मौजूद है। फर्ज करो कि असी सूट के किसी के पैनल लवाने ने या काज वगैरह करवाने ने असी दुपट्टियां नूं कोई पीको वगैरह करानी है वो सानू शहर जाना पएगा स्पैशली। तो जेडे शहर के उन्होंने ये बेनीफिट है कि वो मतलब कि उन्होंने को हर चीज़ उत्थे जे अगर काज कराने उन्होंने बटन लवाने हैं या कोई भी काम करवाना वा उन्होंने कोल ही नज़दीक ही हुंदा उत्थों ही करवा लेंदे ने। सानू स्पैशल जाना पैंदा उन्होंने कोल अवेलेबल हुंदा बस। सही हो गया। रश वगैरह दसो कि मतलब कई ऐसे त्यौहार आते हैं जिमें अपनी ईद वगैरह होंगी है तो उत्थे रश वगैरह किस तरह हो जाए क्योंकि पूरे पिंड दर्जी एक या दो होंगे ने। हाँ जी ते सारे पिंड ने सूट सवाने ने उन्हां कोल। हाँ जी ते रश का की हिसाब किताब उन्हूं मतलब किस तरह मैनेज कीवें मैनेज कीवें करते हो फिर? रश तो साढ़े को मतलब कि ईद वगैरह ना भी हो फिर भी बहुत ज़्यादा होंगे वे लेकिन एक कोशिश करी दी है कि भी कोई भी ऐसा जेड़ा साडे कोलो परमानेंट जेड़े सवांदे ने कि उना वो ना रह जान उना दे जरूर से मतलब उना दे ना तो दिन रात लानी पैंदी। हां जी ओदे विच है कि असी वो दिन भी करीदा रात भी करीदा जेड़े जिवें जिवें नज़दीक नज़र ईद नज़दीक आंदी है उस उस तरह असी नींद अपनी घटा दिंदे आ ज़्यादा टाइम दिंदे आ मतलब काम नूं रात भी काम करीदा दिन भी सारा दिन काम करीदा तो कोशिश करके है कि मैनेज करीदा कि सारयां दे पूरे हो जाए। कोई तुहाडी ऐसी बचपन की याद जिहड़ी पिंड विच पहले हुंदी सी पहले पिंड विच तुसी ओह काम करदे सो तुहानू बचपन की कोई खेड कोई गल कोई बात भी अज ओह पिंड तुहानू अज दी जिहड़ी बच्चे ने उहनां चों नज़र नहीं आउंदी जदों तुसी बच्चे सो मतलब बैठकां कितें लगदियां लोक हल्ला गुल्ला करदे मतलब कोई पिंड की खेड ऐसी जिहड़ी तुसी निक्के हुंदे खेडदे सो अज तुहानू खेड नज़र नहीं आउंदी? उदों ज़्यादा पिट्ठू गर्म हुंदा सी या बांटे खेडदे हुंदे सां पिट्ठू गर्म डिकड़ियां रख के गेंद ना मारीदा सी गेंद ना मारीदा सी बिलकुल ते या गुल्ली डंडा हुंदा सी ये खेली दा सी लेकिन आज कल वो चीज़ आज खत्म हो गई आज वो खत्म हो गई आज वो चीज़ नहीं है उदों ये ज़्यादा ते पिंड दे माहौल च आज तो 20 साल पहले पिंड दा माहौल किहो जिहा सी ते आज 20 साल बाद पिंड दा माहौल की फर्क महसूस कर रहे हो कि पिंडां च ये फर्क आ रहे ने किहड़ियां अच्छियां गल्लां खत्म हो रहियां ने या किहड़ियां बुरियां गल्लां ऐड हो रहियां ने या किहड़ियां अज दियां अच्छियां गल्लां? पहले ये सी कि ज़्यादातर सादा लोग सन जिम्मेदारा करन वाले सन वो मसलन के अपना काम नबेड़ना तो चार जी मसलन के जिन्हें बजुर्ग सन उन्हें कट्ठिया हो के बहना है हुक्का शुका पीना उन्होंने एक दूजे ना गल्लां शेयर करनिया ने एक दूजे ना दुख सुख शेयर करने ने लेकिन अजकल जेड़ा है वो किसी को भी वो टाइम नहीं है हर कोई वो अपने कामों च मसरूफ है उस तरह नहीं बहन दे उस तरह नहीं बैठ करते बिल्कुल। दूसरा यह वा कि जेड़ा एक सूट सादा सूट है हाँ जी अजकल किन्ने दा मिल रहा है एक नॉर्मल बंदे ने सलाना होए उसका किन्ने पैसे लग जाते हैं? जेंट्स के लेडीज जेंट्स जेड़ा नॉर्मल है वो तकरीबन मतलब कपड़े दी कीमत सिलाई दी कीमत हर शहर विच पा के ओदे च 1000-1200 दा सूट है जे अगर वो सिंगल सिलाई का सिलाएंगे तो 500 रुपया उसकी सिलाई है जे अगर वो डबल सिलाई का सिलाएंगे तो जेडे असी ले रहे हैं उसकी 600 रुपया बाकी शहर के 800 रुपया है तो मतलब शहर के हिसाब नाल 1200 का सूट 800 सिलाई तकरीबन 2000 रुपया हो गया। हाँ 2000 रुपये तकरीबन सूट तैयार तो लेडीज़ का की हिसाब है? लेडीज़ है कि जेड़ा बिल्कुल नॉर्मल सूट है ना वो भी 1200-1400 रुपये का खरीद आँदी लॉन की तो जे अगर असी बिल्कुल सादा सीए तो 500 सिलाई है जे अगर असी फर्ज करो वो कडोरी पट्टी करनी है वो पैनल वगैरह लाने ने गए तो फिर 800 रुपया खराब हो गया सिलाई लग गई वाकया पेश आया मैं सूट बना रहा सा लेडीज सूट से अच्छा। ते गले ते मैं इस्तरी मार रहा सा गला बना के अच्छा। लेकिन उदे ते वो इस्तरी ज्यादा गर्म हो गई जो ज्यादा गर्म हुई है ते वो गला सड़ गया जो तो गला सड़िया मैं पहले तो बड़ा परेशान होया कि यार इतना महंगा सूट है ते कि मैं फिर अपने जेह ना सोचा कि इहदे कोई डिजाइन बनाना वा फिर उदे ते मैं थोड़ी जी मेहनत की ज्यादा मेहनत करके वो मैं तैयार किया जो तो मैं तैयार किया उन्होंने देख के उन्होंने इन्ना पसंद किया कि उन्होंने मैं चार सूट होर दिए कि इसे डिजाइन के तुम मतलब सड़े सूट तो थोड़ा काम हो गया काम हो गया दूसरा है कि दर्जी का कितने भी सूट सड़ जाए जो खराब हो जाए
ਉੱਥੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਣਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਉਹ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਜ਼ਾਇਆ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਭਰਨੇ ਪੈ ਗਏ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਵਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਜੋ ਵੀ ਮਤਲਬ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਰ ਪੀੜਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕੋ ਮਿਸਤਰੀ ਆ ਪਲਸਟਰ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਉੱਥੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਜਾਂ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਣਾ ਦੇਣਾ ਉਹੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕੋ ਕਰ ਦੇਣਾ ਬਲਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ੁਗਰ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਕੱਪੜਾ ਖਰਾਬ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਦਰਜੀ ਜਿਹੜਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਸਹੀ ਸਹੀ ਤੇ ਕੋਈ ਆਖਰ ਤੋਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਵੀ ਸਾਡਾ ਚੈਨਲ ਜਿਹੜਾ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵੀ ਕਰਨ ਸ਼ੇਅਰ ਵੀ ਕਰਨ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਮੁੰਡੇ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਨੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵੀ ਕਰੋ ਤੇ ਲਾਈਕ ਵੀ ਕਰੋ ਤੇ ਆਪਣੇ ਕਮੈਂਟ ਵੀ ਦਿਓ ਚਲੋ ਜੀ ਚੱਲਨੇ ਆ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਦੂਸਰੇ ਹਿੱਸੇ ਵੱਲ ਪਿਛਲੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਪੁੱਛੀ ਸੀ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਪਹਿਲੇ ਨੁਮਾਨ ਅਹਿਮਦ ਖੋਖਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਜੀ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਅੱਜ ਦਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਐਸੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਨਾਂ ਦੱਸੋ ਕੀ ਹੈ ਜੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਐਸੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਨਾਂ ਦੱਸੋ ਜਿਹਦੇ ਲਿਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ 15 ਨੁਕਤਿਆਂ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੋਏ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਰਾਏ ਦੇਣਾ ਨਾ ਭੁੱਲਿਓ ਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰਿਓ ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼। ਉਹ ਵੀ ਚੁੰਨੀਆਂ ਨੂੰ ਗੋਟੇ ਲਗਵਾਉਂਦੀ ਹੋਣੀਆਂ ਤਲੀਆਂ ਤੇ ਮਹਿੰਦੀ ਨਾ ਮੋਰ ਪਾਉਂਦੀ ਹੋਣੀਆਂ ਮੇਰੀ ਚੜ ਕੇ ਜਨ ਜਾਣੀ ਯਾਰ ਨੇ ਖੋਲਿਆ ਪਿਆ।